आज फिर एक आईटेल का फ़ोन आया है जिसमें क्या है कि चार्जिंग नहीं होता है, इसमें चार्जिंग प्रॉब्लम है। तो दोस्तों इसको मैं अभी चेक करके दिखाता हूँ इसमें चार्जिंग हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो फिर इसका सॉल्यूशन बताता हूँ क्या सॉल्यूशन है, इसमें दिक्कत क्या है और ये किस तरीके से सही होगा। दोस्तों अभी ये मैंने चार्जिंग लगा के देखा है, ये ऑफ है सेट है, अभी ऑन करके भी देखते हैं। इसमें कस्टमर कह रहा था कि चार्जिंग नहीं हो पाता है और ना ही चार्जिंग कनेक्ट कर रहा है, कभी कभार कर भी लेता है तो चार्जिंग नहीं होता है। तो मैं आज इसका सॉल्यूशन बताता हूँ इसमें दिक्कत क्या है। यही होता है, चार्जिंग नहीं हो रहा है। तो हम इसमें देखते हैं, मुझे ऐसा लगता है इसमें चार्जिंग जैक ख़राब है, वो चार्जिंग जैक चेंज करना पड़ेगा, चार्जिंग जैक रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या होगा, इस साइड को खोलते हैं, बैटरी को हटाते हैं, फिर चिप को निकालते हैं, सिम को छोड़े, इसमें जो भी पेच होंगे वो खोलेंगे। तो दोस्तों ये हमारा सेट खुल चुका है। तो अभी हम इसको ओपन करेंगे तो इसमें देखेंगे कि चार्जिंग जैक यही सही हो जाएगा या दूसरा पड़ेगा। तो अभी इसको हम ओपन करते हैं। देखिए दोस्तों ये हमारा ओपन हो चुका है। अब इसको हटाएंगे चिमटी की सहायता से। चिमटी की सहायता से थोड़ा ऐसा होता है, लॉक लगे होते हैं ना, तो इसमें फंसा होता है, थोड़ा टाइट निकलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, हम निकाल देते हैं। अब आगे की साइड आगे से भी निकालते हैं इस तरीके से चिमटी की सहायता से। तो ये दोस्तों हमने निकाल दिया है, कैमरा थोड़ा अच्छा हुआ है, इसको भी हम चिमटी की सहायता से बाहर निकालते हैं। ये आ गया बाहर। दोस्तों सेट तो सही है, नया ही सेट है, लग नहीं रहा था कि इसमें कोई दिक्कत होगी। चार्जिंग जैक ठीक है, बट ये ऐसा हुआ है कि इसमें ये काफ़ी बार चार्जिंग लगाई है ना, काफ़ी बार, इस वजह से इसकी जो पिन है वो घिस चुकी है, इसलिए चार्जिंग कनेक्ट नहीं कर रहा है। तो हमने इसको रिमूव करेंगे, रिमूव करने के बाद इसको नया रिप्लेसमेंट करेंगे, मतलब नया चार्जिंग जैक लगाएंगे। तो सबसे पहले क्या करना होगा, ध्यान रहे हमेशा अगर हॉट गन से इसको चार्जिंग जैक को निकालते हो तो सबसे पहले इस कीपैड पत्ता को हटाने दे देना चाहिए, क्योंकि ये हॉट गन चलाते टाइम जल जाता है। और मेरे साथ के पहले भी 2-4 बार हो चुका है, मुझसे भी गलती हुई है। तो आप ये गलती ना करें जो मैंने की है। इसे हटाने से कई फ़ायदे होते हैं, आपकी ये कीपैड पत्ता नहीं जलेगा और हॉट गन से सॉकेट जो भी डालते हैं चार्जिंग जैक बहुत अच्छी तरीके से चलता है। तो दोस्तों ये मैंने हटा दिया है, तो अब हॉट गन की सहायता से इसको रिमूव करूँगा, फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ नया रिप्लेसमेंट, नया जैक किस तरीके से डालते हैं। तो दोस्तों ये शॉर्ट गन की सहायता से मैं इसको हटाता हूँ, देखो इस तरीके से ये हमारा चार्जिंग जैक हट गया। तो दोस्तों ये तो मैंने हटा दिया, इसमें नया डालना होगा, जो नया वाला जैक है जो हमारा ये जैक है, आप देख सकते हो। तो इसको हमें क्या करना है, इस पे लगाना है, यहाँ पे वो हॉट गन की सहायता से वो हटा दिया है। तो अब हम इस पे लगाएंगे यूँ इस तरीके से, और फिर दोबारा से हॉट गन चलाएंगे। तो हॉट गन से क्या होगा, ये जो अपना शोल्डर है वो पिघल जाता है, पिघलने के बाद ये वहाँ पे रख जाता है, तो वहीं पे कोई दिक्कत नहीं होती है हॉट गन से, ना ही पता चलता है कि ये जैक दोबारा पड़ा है या नहीं। और आपको डाल के भी दिखाते हैं ये जैक सही तरीके से पड़ा या नहीं पड़ा। ठीक है दोस्तों, अभी हॉट गन की सहायता से हम इसको डालते हैं, तो उसके बाद हम आपको चेक करके बताते हैं ये चार्जिंग कर रहा है या नहीं। तो दोस्तों ये हमारा जैक चार्जिंग जो डाला था मैंने वो पड़ चुका है हॉट गन की सहायता से। तो अब आपको हम दिखाते हैं ये पड़ गया। तो
अब हम आपको चेक कराते हैं। देखो दोस्तों, ये हमारा जैक लग चुका है। अब हम थोड़ा इसको क्लीन करेंगे, वॉश करेंगे। वॉश करने के बाद आपको फिर चार्जिंग जैक डाल दिया है वो हम आपको चेक कराएंगे। चेक कराने के बाद चार्जिंग दिखाएंगे, चार्जिंग कर रहा है या नहीं कर रहा प्रॉपर तरीके से। ठीक है दोस्तों, अभी हम इसको वॉश करते हैं। दोस्तों इसको हम वॉश करते हैं। वॉश इसलिए करते हैं थोड़ा साफ़ हो जाता है तो सही लगता है, और जो चार्जिंग होती है ना अपनी, वो भी फास्ट होने लगती है। डस्ट वगैरह होती है तो चार्जिंग इतनी अच्छी नहीं होती है, और वॉश हो जाएगा तो चार्जिंग भी फास्ट होगी और थोड़ा सेट भी अपना साफ हो जाएगा तो अच्छा लगेगा। जो इसमें पेस्ट वगैरह रह जाती है कहीं कहीं तो पूरी तरह से साफ हो जाएगी, तो हमारा सेट अच्छा लगेगा। दोस्तों ये वॉश हो चुका है। अब मैं इसको थोड़ा ये हॉट गन से इसको थोड़ा सुखाऊंगा। ये सूख चुका है। अब हम आपको चेक करके दिखाते हैं इसकी चार्जिंग हो रही है नहीं हो रही। दोस्तों अब हम इसको चेक कराते हैं चार्जिंग इसकी कंटिन्यूस काम कर रही है या नहीं। जो हमने जैक डाला वो काम कर रहा है नहीं। दोस्तों ये हमने चार्जिंग लगा दी है और देखते हैं कि चार्जिंग करता है या नहीं करता। देखो दोस्तों, ये चार्जिंग करने लगा। जो हमारा जैक था वो प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है जो हमने डाला है। दोस्तों अगर हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ज़्यादा से ज़्यादा। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।